हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू योर कंप्यूटर साइंस क्लास। स्टूडेंट्स, हम कंटिन्यू करेंगे ऑप्टिकल फाइबर केबल। जो थर्ड हमने आफ्टर कोएक्सियल केबल, ट्विस्टेड पेयर केबल, तीसरी गाइडेड मीडिया हमने ऑप्टिकल फाइबर केबल हमने डिस्कस किया था। हम डिटेल में आज ये जानने की कोशिश करेंगे कि इन केबल्स में से डाटा लाइट की फॉर्म में कैसे ट्रेवल करता है। एक इमेजिन करो, आप दुनिया के किसी भी कोने पे हैं और आपके फोन पे नोटिफिकेशंस आ रही हैं, यू आर रिसीविंग ईमेल्स विद इन अ ब्लिंक ऑफ एन आई। आप एक पलक झपकते ही आप दुनिया के किसी भी कॉर्नर से कोई भी आपको मैसेज कर रहा है और आप रिसीव कर रहे हैं। तो मैं बताऊं रीजन बिहाइंड क्या है। ऑप्टिकल फाइबर केबल है जिसका कि एक वेब है, एक मैस है, एक जाल है पूरी दुनिया में बिछा हुआ। वो चाहे अंडरग्राउंड हो या अंडर ओशियन हो। मतलब सबमरीन केबल्स भी बिछी हुई हैं, मतलब एक कॉन्टिनेंट से या एक कंट्री से दूसरी कंट्री को कनेक्ट करने के लिए ये जो केबल्स हैं ना सिर्फ ग्राउंड अंडरग्राउंड बिछी हुई हैं, ये सबमरीन एक बहुत सारी कंपनीज हैं जो प्रोवाइडर हैं जिन्होंने अंडर ओशियन इनको इंस्टॉल किया है। एंड हम सोच भी नहीं सकते हैं कि ये जो केबल है, अब इसका इंटरनल स्ट्रक्चर देखेंगे, ये ग्लास केबल्स हैं। और एक केबल जो है वो हजारों के हिसाब से ग्लास थ्रेड्स कंटेन करती है, मैं तुम्हें बताऊं। और एक जो ग्लास थ्रेड होता है वो ह्यूमन हेयर के बराबर होता है। मतलब इंसान का जो ह्यूमन हेयर है इतना थिन होता है, और तुम सोच भी नहीं सकते हैं कि उस थिन हेयर से इस तरह से लाइट ट्रेवल करती है और कितने बल्क में डाटा कैरी करती है। तो किस तरह से ये डाटा कैरी करती हैं ये वायर्स, ग्लास वायर्स, ग्लास थ्रेड लाइट को कैसे कैरी करती है एक एंड से दूसरे एंड को, इससे समझने के लिए बच्चों मैं तुम्हें लाइट के एक बेसिक प्रिंसिपल बताता हूँ कि लाइट जब ट्रेवल करती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, तो उस लाइट के नेचर पे क्या चेंज पड़ता है, तो हम डिस्कस करते हैं। जैसे सपोज करो एक लाइट की स्पीड है, आप देख रहे होंगे कि ग्लास में थोड़ी सी चेंज हुई, जब एयर में थी तो उसमें थोड़ा सा चेंज आया। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं हम। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब ये हुआ कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बेसिकली एक रेशियो है लाइट की स्पीड वैक्यूम में टू द स्पीड ऑफ लाइट इन अ मीडियम, उसको कहते हैं हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। और इसी से एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बन जाता है। तो वो एक हम बहुत इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट से हम सीखेंगे कि लाइट को जब हम एक मीडियम से दूसरे मीडियम में हम इसको पास करते हैं तो क्या होता है। एक प्रिज्म तुम्हें दिख रहा है स्क्रीन पे, तो हम लेजर लाइट इस प्रिज्म पे स्ट्राइक करवाएंगे। ठीक है, तो लाइट इस पे हम प्रिज्म पे हम छोड़ेंगे। हम देख रहे हैं कि जब लाइट को प्रिज्म में हमने स्ट्राइक किया तो जो लाइट है वो बेंड हुई। पहले वो स्ट्रेट गई और अब इसका पाथ चेंज हो गया, थोड़ा सा ये बेंड हो गई स्लाइटली, और इस कॉर्नर पे भी और ज्यादा बेंड हो गई। ठीक है, तो ये इसलिए हुआ क्योंकि एक मीडियम से जब दूसरे मीडियम में लाइट जाती है, स्पीड तो उसकी चेंज होती है बट उसमें बेंडिंग भी होती है। इसको कहते हैं हम बेटे रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन अकर्स व्हेन लाइट पासिस फ्रॉम अ मीडियम विद वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स टू द अनदर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ठीक है, मतलब अगर एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है और उससे वो ग्लास पे गई तो वो बेंड हो जाएगी। एक सिंपल सा रिफ्रैक्शन का एग्जांपल है, व्हाई अ पेंसिल लुक्स बेंट। आपने देखा होगा, आप एक शीशे का गिलास लो, उसमें पेंसिल डालो तो वो थोड़ी सी स्लाइटली बेंट नजर आती है, झुकी हुई नजर आती है। ये इसलिए होता है क्योंकि एक मीडियम से, एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाले मीडियम से दूसरे मीडियम में जो पानी है उसका जो वो थोड़ा सा डेंसर होगा, तो वहां पे वो थोड़ी सी अपने पाथ को वो स्ट्रेट नहीं लगेगी, वो लगेगी थोड़ी सी झुकी हुई नजर आएगी। ठीक है, तो रीजन क्या है, रिफ्रैक्शन है, रिफ्रैक्शन की वजह से ये है। अब क्या है, यही रिफ्रैक्शन वाली टेक्निक ऑप्टिकल फाइबर में भी
अप्लाई करते हैं। नाउ लेट अस मेक दिस एक्सपेरिमेंट हाइपोथेटिकल वन। देखते हैं कि रिफ्रैक्शन से रिफ्लेक्शन कैसे करेंगे हम, ठीक है। अब मैं अपने ध्यान से देखना, आप इस कॉर्नर पे ध्यान से देखेंगे अब क्या कर रहे हैं। डोपेंट ऐड कर रहे हैं हम, ठीक है। मान लो डोपेंट का मतलब हुआ कि ग्लास के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को इंक्रीज करने के लिए हमने डोपेंट ऐड किया। जैसे जैसे हम इंक्रीज कर रहे हैं, आप देख रहे होंगे कि ये वाली जो लाइट है ये सरफेस की ओर बेंड कर रही है। ये इसलिए हुआ क्योंकि हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इंक्रीज किया। और इंक्रीज करेंगे तो ये जो लाइट है जहां से आई थी बाहर, जिस टॉर्च से हमने, जिस मीडियम से हमने इसको इस पे स्ट्राइक करवाया था, ये वापस उधर ही जाएगी, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, देखो वो जो ऑप्टिकल फाइबर है उसमें क्या है कि ये जो लाइट है ये बाहर नहीं गई चाहिए उस ग्लास थ्रेड से, एयर में नहीं, क्योंकि ग्लास तो ट्रांसपेरेंट है, बाहर नहीं गई चाहिए, ये वापिस अंदर आई चाहिए और इस तरह से जिगजैग करते हुए मूव करनी चाहिए। तो हम क्या करते हैं उसमें, उसका इंसिडेंस एंगल चेंज करते हैं, जैसे हमने इसमें चेंज किया। देखो यहां से इस वाले कॉर्नर से हम चेंज कर रहे हैं, तो ये वाला एंगल भी, अगर ये क्रिटिकल एंगल इसका ज्यादा हो जाएगा इंसिडेंस एंगल से, तो ये वापिस आ जाएगी। इस वाले प्रोसेस को कहते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। और ये एक ग्लास थ्रेड में यही कॉन्सेप्ट फॉलो होता है, यही कॉन्सेप्ट। और लाइट को एक बूस्ट भी मिलता है। आप देख रहे होंगे, इधर मैं एग्जांपल के थ्रू बताता हूँ। ये कोर है, ये वो ग्लास थ्रेड अंदर वाला पार्ट है हेयर की, इसमें लाइट यहां से पास की, देखो ये ऐसे ऐसे बाउंस करते हुए इसमें क्योंकि बाहर रेयरर मीडियम है, ग्लास डेंसर मीडियम है, तो वापिस जा रही है। आप इमेजिन करो यार कि ऐसा ग्लास थ्रेड है, ठीक है, और सिंपल बाहर एयर है, तो ये टूटेगा नहीं, इसको कवर तो करना पड़ेगा। अगर कवर करेंगे तो इनके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में चेंज आ जाएगा। तो किस तरह से इसकी कवरिंग करें कि ताकि बाहर एयर के जैसा इसको एटमॉस्फेयर मिले। अब कवर तो करना पड़ेगा, नहीं तो वायर टूट जाएगी। मान लो एक ग्लास थ्रेड है, उसमें से आप इसी प्रिंसिपल पे बेस्ड लाइट ट्रेवल कर रहे हैं, क्योंकि बाहर एयर है और अंदर ग्लास है जो कि डेंसर मीडियम है, तो वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन तो हो रहा है, ठीक है। बट वही नेचर प्रोवाइड करने के लिए इसमें क्या करना पड़ता है, इसमें एक और कवरिंग करनी पड़ती है, ठीक है। मतलब लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की इसमें एक और ग्लास की कोटिंग करनी पड़ेगी बाहर से, ठीक है। ये नहीं है वो कोटिंग, ये जो अभी दिख रही है ये बाहर से प्लास्टिक की प्रोटेक्टिव कोटिंग है। बट अंदर वाला जो कोर है, कोर के बाहर एयर के जैसा एटमॉस्फेयर बनाना हमने, ये कोर है, कोर के बाहर ये क्लैड हम करेंगे, इसको क्लैडिंग कहते हैं, जो एयर के जितना जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, ठीक है। अब ये इस तरह से वापिस आएगी। बाहर से इसको और ज्यादा स्टिफ बनाने के लिए, और ज्यादा इंटीग्रेट बनाने के लिए क्या करेंगे, कवरिंग करेंगे, और लाइट सिग्नल ट्रेवल होगा। अब तो कहते हैं कि नई टेक्नोलॉजी में, जैसे हमने वाईफाई सुना है ना, अब लाईफाई मतलब लाइट फिडेलिटी, सिग्नल को लाइट की फॉर्म में ट्रेवल करवाया जाएगा। और आई डोंट थिंक कि ऑप्टिकल फाइबर का यूज होगा वहां पे, पता नहीं वायरलेस मैकेनिज्म होगा, आई डोंट नो, बट देयर मस्ट बी मतलब कि मीडियम टू कैरी लाइट। अब वो कौन सा मीडियम इंजीनियर सोच रहे हैं या उन्होंने प्लान किया है, अंडर प्रोग्रेस है, वो इंटरेस्टिंग बात होगी, ठीक है। अभी हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का तुमने स्पीच सुनी होगी कि अंडमान निकोबार को इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए अंडर ओशियन केबलिंग को इंस्टॉल किया, और जो केबल इंस्टॉल हुई है वो ये ही ऑप्टिकल फाइबर केबल है। लाइट की फॉर्म में डाटा जा रहा है, सोचो फोटोन, और लाइट कितनी फास्ट ट्रेवल करती है, यू कांट इमेजिन। सोचो अर्थ से सन के बीच में जो लाइट का टोटल टाइम है, डिस्टेंस कवरिंग है, जो टाइम है, वो सोचो इतनी ज्यादा डिस्टेंस को 8 मिनट 30 सेकंड में कवर करता है। और वही लाइट अगर सन के कोर से सन के सरफेस तक, तो वो कई हजारों सैकड़ों साल लेती है। अब सोचो सन का कोर और सन का सरफेस कितना डिस्टेंस होगी। 8 मिनट की अगर अर्थ को ही फोटोन टाइम लेता है, अब सोचो कोर से वहां तक कितना टाइम लेगा। हो सकता है थोड़ा डेंसर हो वहां पे,
बट ये एक फैक्ट है, सन का फैक्ट है कि सन बहुत बड़ा है साइज में, बहुत बड़ा है। और लाइट का फैक्ट हम डिस्कस करें तो बहुत तेजी से ट्रेवल करती है लाइट। अब सोचो, जो चीज तेजी से ट्रेवल करती है तो डाटा की स्पीड से ट्रेवल करेगा। तो ये था आज का कॉन्सेप्ट। आई होप तुम लोगों को समझ आया होगा। कमेंट्स स्ट्रीम सेक्शन के कमेंट स्ट्रीम के कमेंट सेक्शन में तुम डाउट्स शेयर करो इसके बारे में, ठीक है। और ये था हमारा गाइडेड मीडिया और तीनों मीडिया, ये इसका टाइप करके मैं नोट्स दूंगा तुम लोगों को कल, तो तुमने नोटबुक में लिखना भी है। आई थिंक कॉन्सेप्ट तो समझ आया होगा। थैंक यू, हैव अ ग्रेट डे। थैंक यू, थैंक यू।